आपको अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको चटपटी स्नैक्स बनाना बताऊंगी। ये काफ़ी टेस्टी है और बनाना भी काफ़ी इजी है। आप इसे घर पे ट्राई कीजिए। अगर फ्रेंड्स आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चटपटी स्नैक्स बनाने के लिए ये मैंने 1 कटोरी चना दाल लिया है। इसे मैं 4 घंटा सोक किया है और उसके बाद मैं इस तरह से दरदरा पीस ली हूँ। इसमें मैं ये धनिया पत्ता डालूंगी जो बारीक कट करके हमने रखा है। ये 1 हरी मिर्च है। अगर आपको तीखा ज्यादा पसंद है तो आप और डाल सकते हैं। ये 1 पिंच हल्दी डालूंगी, ज्यादा हल्दी नहीं चाहिए। ये टेस्ट के अनुसार आप सॉल्ट डालिए, आपको जितना लगता है आप नमक डालिए और मैं इन सबको मिक्स कर लूंगी। फ्रेंड्स ये मिक्स हो चुका है। ये मैंने आटा गूंदकर लोई बना के रखा है और इसे मैं आगे का प्रोसेसिंग बताती हूँ। गेहूं का आटा है, इसे मैं सूखे आटे में डिप करूंगी और इसे छोटी चपाती की तरह बनाऊंगी। ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है। और इसमें मैं ये जो दाल पीस के रखी हूँ मिक्स करके, इस पे मैं फैला दूंगी। और इसका हाफ मैं ऐसे फोल्ड करके दबा दूंगी। इसी तरह फ्रेंड्स और भी मैं बना लूंगी। करके इसे स्टीम करूंगी। मैंने इसमें 1 गिलास पानी डालकर बॉईल कर लिया है और इस पे मैं पहले से ग्रीस कर ली हूँ इसमें ऑयल लगा के, और इसको मैं स्टीम से पकने दूंगी। इसे 10 मिनट्स के लिए मैं ढक के पकने दूंगी। 10 मिनट्स हो चुके हैं। देखिए ये अच्छे से पक गया है। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। तो है मैं इसे छोटा टुकड़ा कट कर देती हूँ। तब तक मैंने इधर कढ़ाई गरम होने रखा है। ये कट चुका फ्रेंड्स, कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है। इसमें मैं डीप फ्राई करूंगी। इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कीजिए फ्रेंड्स। आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। स्लो आंच में धीरे धीरे दोनों तरफ सिकने तक फ्राई कीजिए। काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है, काफ़ी अच्छा कलर आया है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। ये आप ट्रैवलिंग में भी ले सकते हैं, काफ़ी टेस्टी है।